Okay, so today we'll be talking about floors. Okay, so in a building, for any particular story means the number of floors use karte hain hum log. Common language mein we use the word floor, but actually technical term uska story hai, kitne maale ka building hai. So it will be how many stories are there in a building. That way it should be there. So floor is the bottom level on which you can say all the activities at a particular story is carried out. For example, let's say if we are using a house, agar house building hai to hamara jo ground level hai, agar ground floor pe house hai to ground level will be called as the floor level. Okay, or you can say the top layer, or you can say the top portion of the slab. Agar humne agar first floor hai to agar ground floor pe jo slab hoga wo ground floor ke liye रूफ बन जाएगा और फर्स्ट फ्लोर के लिए वो फ्लोर बन जाएगा. ओके, सो फ्लोरिंग इज द यू कैन से सरफेस एट विच ऑल द एक्टिविटीज एट अ पर्टिकुलर प्लेस इज कैरिड आउट. ओके, सो दिस इज अ फोटो, यू कैन सी दिस इज कॉल्ड एज द फ्लोर, मतलब जहाँ पे सारी चीजें रखी हुई है, जहाँ से हम काम कर रहे हैं, जहाँ पे हम लोग रहते हैं. ठीक है, so what all topics are covered? Requirements, introduction to a floor, requirements of a floor, selection of floor material, types of ground floors and upper floors, and precast concrete floors. This all things will be discussing today. So first of all, what is a floor? The primary purpose of a floor is to provide a level surface capable of supporting the occupants of the building, furniture, equipments, and sometimes इंटरनल पार्टीशंस. ठीक है, तो फ्लोर का पर्पस क्या है? जो बिल्डिंग के ऑक्यूपेंट्स होंगे उनको वो सपोर्ट करेगा, मतलब द ऑक्यूपेंट्स विल बी स्टेइंग एट द फ्लोर लेवल. ओके, और इट कैन बी ऑल्सो सपोर्टिंग द फर्नीचर विच इज केप्ट इन द रूम और इन द बिल्डिंग. ठीक है, सो इट इज यू कैन से द बेस लेवल और द सपोर्टिंग लेवल फॉर ऑल द ऑक्यूपेंट्स ऑफ द बिल्डिंग एंड ऑल द मटीरियल्स और द इंस्ट्रूमेंट्स और इक्विपमेंट्स दैट आर बींग केप्ट और यूज इन द बिल्डिंग. ठीक है, और यू कैन से इट इज द रेस्टिंग लेवल, फ्लोर लेवल पे सब कुछ रेस्ट करेगा. ठीक है, नाउ व्हेनेवर वी आर यूजिंग द ग्राउंड फ्लोर, द फ्लोर लेवल विल बी एट द नॉर्मल ग्राउंड लेवल. ओके, और जस्ट अबव द ग्राउंड लेवल डिपेंडिंग अपॉन हाउ मच द बिल्डिंग इज रेस्ड. ओके, विद रेफरेंस टू द सराउंडिंग. ठीक है, एंड व्हाइल इफ इट इज अ मल्टी स्टोरी बिल्डिंग्स, एक्सेप्ट फॉर द ग्राउंड फ्लोर्स, जो ऊपर के फ्लोर्स होंगे दैट विल बी कॉल्ड एज अपर फ्लोर्स. Okay, so building can be also divided into two types, ground floor and upper floors. Sometimes the ground floors are not used if the surrounding water level is high, or you can say there is problem of damping. Damping means jo surrounding soil hai usme se water percolate hoke aapke floors ko floor mein dampness la raha hai. Dampness matlab excess amount of moisture is there. Theek hai, there are also several dampness or you can say damp insulation methods, but that we will that is not a part here. Okay, we are talking only about flooring here. So flooring wo level hai jahan pe hum log function karte hain. Theek hai, now this level needs to be developed or constructed in such a way that we are able to conveniently and safely use the area. Theek hai, matlab flooring aisa hona chahiye ki it should be smooth enough. ओके, एंड इट शुड बी प्लेजेंट इनफ, उसका अपियरेंस अच्छा होना चाहिए, क्लीनलीनेस मेंटेन हो सके वैसा होना चाहिए. ठीक है, वी शुड बी एबल टू क्लीन इट रेगुलरली. ओके, हाइजीन शुड बी मेंटेन्ड, देन सराउंडिंग जो वाटर है वो परकोलेट होके यहाँ पे फ्लोरिंग पे डैम्पनेस नहीं आनी चाहिए, एक्सेट्रा. सो विल डिस्कस द रिक्वायरमेंट. इट शुड हैव एडिक्वेट स्ट्रेंथ एंड स्टेबिलिटी, मतलब फ्लोरिंग ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपके हाथ में से कुछ सामान गिर गया और वो फ्लोर पे गिर गया और फ्लोरिंग डैमेज हो गया. उतना वीक नहीं होना चाहिए उसका जो भी मटेरियल यूज कर रहे हैं. तो इट शुड बी स्ट्रांग इनफ एंड स्टेबिलिटी. स्टेबिलिटी मतलब इट शुड स्टे वेयर इट इज. ओके, इवन इफ सम अमाउंट ऑफ एक्टिविटी इज गोइंग ऑन इन द फ्लोर लेवल, द फ्लोरिंग शुड नॉट गेट डिस्टर्ब्ड. ठीक है, अगर आप फ्लोर पे खेल रहे हो या फ्लोर पे आपने कुछ एडिशनल फर्नीचर रखा है, कुछ हैवी सामान रखा है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि फ्लोरिंग ही डैमेज हो जाए. ठीक है, सेकेंडली इट शुड हैव एडिक्वेट फायर रेजिस्टेंस.
Am I audible, all of you? Okay, it should be adequate. It should have adequate fire resistance. Means there is a possibility that within the room or the building that we are using, some amount of activity is involved in which the temperatures are high. मतलब अगर इंडस्ट्रियल बिल्डिंग है तो बॉयलर्स होंगे या फिर इफ इट इज अ बेकरी देन देयर विल बी ओवन एक्सेट्रा सो और इन अ नॉर्मल किचन ऑल्सो द विल बी यूजिंग अ स्टोव और गैस और माइक्रोवेव ओवन सो देयर विल बी some amount of heat generated everywhere so the material that we are using in flooring should have adequate fire resistance matlab aisa nahi hai ki usko aag lag jati hai so whenever we are using wooden flooring jahan pe temperatures bahut low hote hain in colder regions we are using wooden floorings use karne ka main purpose ye hai ki wood is a you can say wo इट इज एबल टू इंसुलेट मतलब जो कोल्ड वेदर है उससे इंसुलेट कर देता है रूम को बट एट द सेम टाइम उसका फायर रेजिस्टेंस बहुत कम है सो वेन एवर वी आर हैविंग वुडन फ्लोरिंग विल हैव टू बी वेरी केयरफुल दैट इट डज नॉट कैच फायर ठीक है या फिर जो वुडन फ्लोरिंग वाले बिल्डिंग है वहां पर अगर कुछ एक्सीडेंट की वजह से फायर हो गया तो द एक्सटेंट ऑफ डैमेज और लॉस विल बी वेरी ह्यूज ठीक है एंड सो फायर प्रिकॉशंस बहुत ज्यादा लेने पड़ते हैं ठीक है अदरवाइज इन नॉर्मल इंडस्ट्रियल प्लेसेस वेयर वी आर नोइंग दैट ऑलरेडी द टेम्परेचर्स आर गोइंग टू बी वेरी हाई ओके फॉर इंडस्ट्रियल बिल्डिंग्स और कमर्शियल बिल्डिंग्स विल इन रेस्टोरेंट्स एक्सेट्रा तो वहाँ पे हम लोग वहाँ का फ्लोरिंग ऐसे डिजाइन करते हैं कि उसको हायर टेम्परेचर से इट कैन रेजिस्ट ठीक है देन फ्लोरिंग शुड बी साउंड इंसुलेशन ऑल्सो साउंड इंसुलेशन इन द सेंस ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप ग्राउंड फर्स्ट फ्लोर पे रह रहे हो और आपको सेकंड फ्लोर पे जो बातें हो रही है वो सब कुछ सुनाई दे रही है ओके इट शुड बी हैविंग सम अमाउंट ऑफ साउंड प्रूफनेस मतलब द नकुल है वो कदाच जो पड़ सके सो व्हाट आई वाज सेइंग यस इट शुड बी साउंड प्रूफ अप टू सर्टेन एक्सटेंट ओके सो you can say different floors if there are different floors then the sound should not be transmitted from one to the another okay that is in that way it should be constructed to uske liye sound insulation ke liye kya hai ek to flooring ka thickness zyada hona chahiye aur agar excess amount of sound generate ho raha hai fir bhi to fir sound insulating materials will have to use okay in industrial areas or in industrial buildings the amount of noise that is generated or the decibels it is actually measured in decibels so decibels itne high hai ke the sound will get transmitted so in that case we'll have to provide additional sound insulation materials okay then there should be damp resistance as I have said you dampness matlab kya hai jahan se surrounding mein se wo moisture capture kar leta hai flooring is फ्लोरिंग शुड बी ड्राई मतलब आइडियली इट शुड बी इन ड्राई स्टेट तो सराउंडिंग में कहीं से भी मॉइस्चर होगा तो उसका वाटर अब्जॉर्बिंग प्रॉपर्टी अच्छा होगा तो क्या करेगा सराउंडिंग मॉइस्चर को अब्जॉर्ब कर लेगा तो वैसा नहीं होना चाहिए अदरवाइज वॉट विल हैपन जो भी रूम है उसमें कॉन्स्टेंटली वो डैम्पनेस वाला फीलिंग आएगा एंड फाउल स्मेल आएगा डैम्पनेस वाले फीलिंग की वजह से एंड द क्लाइमेट और यू कैन से द एटमोसफियर इन द रूम विल नॉट बी हेल्दी ओके और इट विल नॉट बी प्लेजेंट और वर्किंग एनवायरनमेंट इतना अच्छा नहीं रहेगा अगर डैम्पनेस रहेगा तो ठीक है सो दैट इज आल्सो वन ऑफ द प्रॉपर्टी दैट इट शुड बी डैम्प रेजिस्टेंट देन इज थर्मल इंसुलेशन और फायर रेजिस्टेंस का फर्क है थर्मल इंसुलेशन और फायर रेजिस्टेंस में क्या फर्क है कोई बता सकता है व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन थर्मल इंसुलेशन एंड फायर रेजिस्टेंस कैन एनीवन टेल ओके सही है और फायर रेजिस्टेंस क्या है फायर रेजिस्टेंस सर अगर कोई सर कहीं आग लग गई हाँ वेरी गुड सही है सी थर्मल इंसुलेशन और फायर रेजिस्टेंस में ये फर्क है कि फॉर एग्जांपल विद इन द बिल्डिंग इफ देयर इज इफ समथिंग इज बर्निंग ओके इट कैन बी वुडन फर्नीचर और इट कैन बी समथिंग एल्स सम गैस और समथिंग इज बर्निंग विद इन द बिल्डिंग सो फायर रेजिस्टेंस का मतलब ये है कि जो फ्लोरिंग है वो भी जलना चालू नहीं हो जाना चाहिए लेट्स से फ्लोरिंग के टाइल्स है
तो फ्लोरिंग के टाइल्स भी जलना चालू हो गए, वैसा नहीं होना चाहिए। ओके, अभी नॉर्मल अगर हम लोग जो सेरामिक टाइल्स यूज करते हैं या विट्रीफाइड टाइल्स यूज करते हैं उसका तो फायर रेजिस्टेंस लेवल बहुत हाई है। ओके, इट इज मैन्युफैक्चर्ड एट 1300-1400 डिग्री सेल्सियस, सो वो 300-500 डिग्रीज में उसको कुछ नहीं फर्क पड़ने वाला है। मैक्सिमम क्या होगा, उसका जो टॉप सरफेस है वो काला काला पड़ने लगेगा या उस पर थोड़ा थोड़ा इफेक्ट आना स्टार्ट हो जाएगा, बट इट विल नॉट कैच फायर। ओके, तो फायर रेजिस्टेंस का मतलब ये है कि कितने टेम्परेचर तक वो पर्टिकुलर फ्लोरिंग का मटीरियल फायर कैच नहीं कर रहा है, दैट इज फायर रेजिस्टेंस। तो लोएस्ट फायर रेजिस्टेंस किसका होगा, तो वुडन फर्नीचर, वुडन फ्लोरिंग का सबसे कम होगा। वुडन फर्नीचर विल कैच फायर एट 80-90-100 डिग्रीज, ठीक है, सो दैट इज फायर रेजिस्टेंस। थर्मल इंसुलेशन का मतलब क्या है, लेट से अगर बिल्डिंग के बाहर फायर लगा हुआ है, ठीक है, या ऊपर वाले फ्लोर पे फायर है, तो उसका कितना हीट नीचे वाले फ्लोर पे ट्रांसफर हो रहा है, दैट इज थर्मल इंसुलेशन, ठीक है। सो लेट से अगर आप फोर्थ फ्लोर पे रह रहे हो और थर्ड फ्लोर पे अगर फायर लगा है, तो फायर का हीट थर्ड फ्लोर से फोर्थ फ्लोर पे कितना ट्रांसफर हो रहा है, दैट इज कॉल्ड एज थर्मल इंसुलेशन। अंडरस्टूड? सो दिस आर द एसेंशियल रिक्वायरमेंट्स ऑफ अ आइडियल फ्लोरिंग मटीरियल, और यू कैन से आइडियल फ्लोर। सो फर्दर वी विल सी क्राइटेरिया फॉर सिलेक्शन ऑफ फ्लोरिंग मटीरियल या फिर फ्लोर मटीरियल। सो व्हेनेवर वी आर कंस्ट्रक्टिंग अ फ्लोरिंग, व्हाट शुड बी द क्राइटेरिया ऑफ द मटीरियल दैट इज यूज्ड। ओके, फ्लोरिंग कैन बी कंस्ट्रक्टेड विथ मेनी नंबर ऑफ थिंग्स, मतलब लेट्स से आप वुडन फ्लोरिंग रख सकते हो कहीं पे, अगर इफ देयर इज सम प्लेस लेट्स से जहाँ पे सी थ्रू फ्लोरिंग भी होता है, मतलब यू वुड हैव सीन इट समवेयर के जहाँ पे फ्लोरिंग के नीचे देयर इज नॉर्मली इन एक्वेरियम्स ऐसा होता है। ओके, द फ्लोरिंग इज मेड ऑफ ग्लास, okay, and below the flooring also you can see through, there is water, or in aquarium there is aquatic animals are moving, etc. So glass can also be used as a flooring material, wood is a popular flooring material. Apart from that, agar aap purane gharon mein dekhoge to wo log jo soil hai usi ko compact kar dete hain. ओके, जो हट्स या फिर रूरल एरियाज में आप जाओगे तो वहां पे कुछ अलग से फ्लोरिंग मटेरियल नहीं है, वो लोग सॉइल को ही कॉम्पैक्ट कर देते हैं। ओके, so that itself becomes a floor, the soil is used as a flooring material, sometimes bricks are used as a flooring material. Okay, bricks are laid in on the floor level, and then some amount of cement or another material like lime is used to fix the bricks. Okay, then also we can use concrete is a popular flooring material. Hum log jo buildings mein rehte hain, normal conventional buildings, uske jo floors hain wo concrete se bane hain, ठीक है, सीमेंट कंक्रीट से बने हैं, आरसीसी से बने हैं द फ्लोर्स, एंड अबव इट एज अ टॉप लेयर वी आर यूजिंग टाइल्स। ओके, दिस टाइल्स कैन बी ऑफ, अगेन देयर इज अ ह्यूज वैरायटी ऑफ टाइल्स। ओके, देयर इज विट्रीफाइड टाइल्स, देयर इज सेरामिक टाइल्स, देयर इज मोज़ेक टाइल्स, देयर आर मेनी डिफरेंट टाइप्स ऑफ टाइल्स, ठीक है। तो फ्लोरिंग मटीरियल इज आइडियली, फ्लोरिंग मटीरियल किसको बोलते हैं, जो टॉप लेयर पे है, जिसपे हम रह रहे हैं या जिसपे हम अपना सामान रख रहे हैं, फर्नीचर रख रहे हैं वगैरह, दैट इज द फ्लोरिंग मटेरियल, ठीक है। सो व्हाट ऑल थिंग्स आर देयर दैट वी विल हैव टू कंसीडर व्हाइल सिलेक्टिंग द फ्लोरिंग मटेरियल, फर्स्ट इज इनिशियल कॉस्ट। ओके, द कॉस्ट ऑफ द फ्लोरिंग मटेरियल शुड नॉट बी वेरी हाई। ओके, इट शुड नॉट बी वेरी हाई। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपके पूरे घर का जितना कॉस्ट है उसके कंपेरिजन में आपके फ्लोरिंग मटीरियल बहुत ज्यादा महंगा है, ठीक है, ऐसा नहीं होना चाहिए। सेकंड इज अपीयरेंस, इट शुड लुक गुड। ओके, इट शुड हैव अ गुड अपीयरेंस, बिकॉज कोई भी आपके घर में आएगा या कोई भी आपके बिल्डिंग में आएगा या जो भी प्रॉपर्टी है या जो भी बिल्डिंग है उसमें आएगा, तो वी विल ऑटोमेटिकली हैव अ लुक एट द फ्लोरिंग लेवल। फ्लोर लेवल पे अपना नजर पड़ेगा ही, दैट इज ऑब्वियस। तो इट शुड हैव अ गुड अपीयरेंस, वी शुड बी एबल टू मेंटेन क्लीनलीनेस इन द सेंस। फ्लोरिंग का मटेरियल ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप उसको रेगुलरली क्लीन नहीं कर सकते, या फिर वो रेगुलरली क्लीन करने से बिगड़ जाएगा या वेयर आउट हो जाएगा, ऐसा नहीं होना चाहिए। द फ्लोरिंग मटेरियल उसका वेयर एंड टेयर या यू कैन से ड्यूरेबिलिटी इतना अच्छा होना चाहिए सो दैट यू कैन रेगुलरली क्लीन इट, ठीक है। देन अगेन द वर्ड ड्यूरेबिलिटी कम्स, ड्यूरेबिलिटी का मतलब क्या है, कैन एनीवन टेल व्हाट इज ड्यूरेबिलिटी? Yes. Okay. The any material that is having a long life is called as durable, or you can say it is able to resist the wear and tear for a longer period of time.
ठीक है, देन डैम्प रेजिस्टेंस, साउंड इंसुलेशन, थर्मल इंसुलेशन, फायर रेजिस्टेंस, ये चारों के बारे में हमने ऑलरेडी बात कर ली है. स्मूथनेस, स्मूथनेस ऑफ द फ्लोरिंग लेवल, मतलब जो टॉप सरफेस है जहाँ पे हम रहने वाले हैं वो स्मूथ इनफ होना चाहिए, मतलब उसमें बहुत ज़्यादा वो रफ सरफेस नहीं होना चाहिए. ठीक है, अगेन स्मूथनेस, एक्सेसिव स्मूथनेस नहीं होना चाहिए, अदरवाइज क्या है, फ्लोरिंग स्लिपरी बन जाएगा. मतलब इतना भी ज़्यादा स्मूथ नहीं होना चाहिए कि उस पर हम लोग चल नहीं सके, और इतना भी ज़्यादा रफ नहीं होना चाहिए कि चलते वक्त हमको चोट लग जाए. अंडरस्टूड? इफ यू आर नॉट यूजिंग एनी फुटवेयर, अगर हम चप्पल शूज वगैरह कुछ यूज नहीं कर रहे हैं, तो फ्लोरिंग लेवल इतना भी स्मूथ नहीं होना चाहिए कि हम लोग स्लिप हो जाए, स्लिपरी नहीं हो जाना चाहिए, या फिर इतना भी रफ नहीं होना चाहिए कि हमको पैर में चुभे. अंडरस्टूड? या फिर वहां पे रखा हुआ जो सामान है उसको वो डैमेज कर दें. ठीक है, एंड लास्टली मेंटेनेंस शुड बी ईजी. अगर लेट्स से आपने जो फ्लोरिंग करवाया है ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, अगर आप उसका कुछ मेंटेनेंस करवाना चाहते हो तो वो मेंटेनेंस ईजिली होना चाहिए. दैट इज अ रिक्वायरमेंट. ठीक है, नाउ टाइप्स ऑफ ग्राउंड फ्लोर्स. As I have told you, in a conventional building, different type of flooring will be used at ground level and at the upper levels. Okay, normally, agar hum log, let us take an example of a residential building. ठीक है, for an example, we are considering a residential building. अगर let's say आप अगर जो building में रह रहे हो, तो वहाँ पे ground level जो होगा, अगर let's say वहाँ पे parking है, okay, तो parking में वहाँ का flooring अलग होगा, और आप जो floor पे रह रहे हो, उसका flooring अलग होगा. Obvious. Because normally ground floor levels are having different purpose. Parking के लिए use होता है, ठीक है, या फिर दूसरे कुछ purpose के लिए use होता है, अगर वहाँ पे house या flat नहीं बना है तो. ठीक है, तो वहाँ पे कैसे type के floorings होते हैं ground floor level पे? Normally brick flooring is there, ये हमने already we have discussed. Cement concrete flooring, flagstone flooring. Flagstone flooring means different types of stones are there. ग्रेनोलिथिक फ्लोरिंग, फ्लैगस्टोन फ्लोरिंग, मतलब ये डिफरेंट टाइप्स के स्टोन्स को यूज करके हम लोग फ्लोरिंग करते हैं. टेराजो फ्लोरिंग, इसके आई विल शो यू द पिक्चर्स ऑफ ऑल ऑफ दिस. दिस आई एम श्योर यू वुड हैव सीन ऑल दिस, बट आपको पता नहीं है कि इसको टेराजो बोलते हैं या इसको फ्लैगस्टोन बोलते हैं वगैरह. ठीक है, देन देयर इज टाइल्ड फ्लोरिंग. टाइल्ड मतलब जो टाइल्स यूज करते हैं, बट थोड़े अलग टाइप के टाइल्स आते हैं. ठीक है, इट इज ऑल्सो पॉसिबल दैट वी हैव अ मार्बल फ्लोरिंग. ठीक है, इफ देयर इज the building is having a different use. For example, if it is a temple or it is a mosque, so at the ground level also they'll be having a marble flooring. ठीक है, so ये अलग अलग type के flooring materials हैं जो हम लोग ground level पे use करते हैं. See, first we'll start with a brick flooring. This is how a brick flooring will look like. I'm talking about ground floor level. ठीक है, so this is how brick. Can you see the PPT that I've shared? ओके, तो ऐसा कैन एनीवन टेल मी, ऐसा फ्लोरिंग आपने देखा है कहीं पे? नॉर्मली हम लोग पेवर ब्लॉक्स भी बोलते हैं इसको. यस सर, देखा है. पेवर ब्लॉक्स पार्किंग्स में देखा होगा आपने, या फिर यस. सो दिस टाइप ऑफ फ्लोरिंग इज कॉल्ड एज ब्रिक फ्लोरिंग. दे आर ऑल्सो समटाइम्स द वर्ड यूज्ड इज ओके, समवन हैज कम सो लेट. जस्ट अ मिनट. Okay, so Priyanshu, you are probably coming for the first time, right? Priyanshu, आप पहली बार आए हो? आए हो इसके पहले लेक्चर में? Okay, क्या पढ़ा है हमने इसके पहले वाले लेक्चर में? बताओ, कौन सा टॉपिक कवर किया था इसके आगे वाले लेक्चर में? प्रियांशु, एम आई ऑडिबल? याद नहीं है मतलब क्या है? पूरा चैप्टर का नाम तो याद होगा ना, सब्जेक्ट का नाम पता है आपको? तो नेक्स्ट टाइम ऑनवर्ड्स प्लीज बी ऑन टाइम, और एल्स डोंट कम फॉर द सेक ऑफ अटेंडेंस. ठीक है, 11:15 द लेक्चर इज गेटिंग ओवर एंड यू आर कमिंग एट 11:05. व्हाट इज द पॉइंट इन अटेंडिंग लेक्चर इन दिस वे?
ठीक है. सो नेक्स्ट टाइम ऑनवर्ड्स प्लीज मेक श्योर दैट यू आर जॉइनिंग द क्लास विद इन 10 मिनट्स और एल्स प्लीज डोंट कम देन. इफ यू आर नॉट एबल टू जॉइन द क्लास विद इन 10 मिनट्स यू कैन बेटर स्किप द लेक्चर. सॉरी ठीक है. Attendance is already taken, so I'll those who are joining the class later on will not be getting the attendance. Okay, so we'll continue where con. You are not audible. थोड़ा जोर से बोलिए. Vivek Ranchod, you are not present when I was taking attendance. The last student that I had taken attendance is Manali. After Manali, Vivek and who has joined? Vivek और क्या नाम है प्रियांशु. आप दोनों को इस बार अटेंडेंस दे दे रहे. नेक्स्ट टाइम से पहले 10 मिनट में जो आएगा उतने को ही अटेंडेंस मिलेगा. ठीक है. टुडे आई एम गिविंग अटेंडेंस टू बोथ ऑफ यू विवेक एंड प्रियांशु. नेक्स्ट टाइम ऑनवर्ड्स लेट से अगर 11 बजे लेक्चर है तो 11:10 तक आ जाना है आपको. ठीक है. 11:11 हो गई है देन डोंट सेंड द रिक्वेस्ट टू ज्वाइन. ठीक है. Okay, we'll continue where we had stopped. So, yes, I know. So, brick flooring. So, where it is suitable? It is suitable in warehouse. Warehouse means wherever things are stored. Godowns, warehouses having almost the same meaning. The only difference is in warehouse, some amount of additional activity can take place. मतलब assembling या disassembling हो सकता है. ठीक है. Store areas, godowns, etc. Well, कैसे type के bricks use करने हैं? Well burnt, uniform shaped bricks are used. ठीक है. So bricks that are used should be well burnt. Well burnt means it should be well burnt होंगे तो उसकी strength अच्छी होगी. ठीक है. And it should be uniform in shape. ठीक है. हाउ इट इज अरेंज्ड? द अरेंजमेंट इज हेरिंग बोन फैशन. के बारे में आपने पढ़ा होगा. किस में? वर्कशॉप में पढ़ा होगा. यू पीपल हैव हैड वर्कशॉप इन द सेकंड सेमेस्टर? क्या फर्स्ट ईयर में वर्कशॉप ही नहीं था क्या? असाइनमेंट लिखे थे वर्कशॉप में, उसमें ब्रिक्स के अरेंजमेंट में आपने हेरिंग बोन पैटर्न देखा है. जिसने अगर अच्छे से पढ़ा है उसको पता होगा. ठीक है. नाउ व्हाट एल्स आर वी डूइंग? द अर्थ फिलिंग इज फर्स्ट वेल कॉम्पैक्टेड. मतलब ये जो ब्रिक फ्लोरिंग करते हैं उसके पहले क्या करते हैं? तो अर्थ फिलिंग कर देते हैं. मतलब जो सॉइल का जो नॉर्मल लेवल है या अर्थ लेवल है उसको स्मूथ कर देते हैं. ओके. एंड बीबीसीसी इज ब्रिक बैट सीमेंट कॉन्क्रीट और ब्रिक बैट लाइम कॉन्क्रीट बीबीएलसी. मतलब ब्रिक बैट मतलब जो ब्रिक्स हैं उसके पीसेस, छोटे पीसेस हैं, उसका हम लोग एक लेयर बना देते हैं अलॉन्ग विथ सीमेंट और लाइम. ठीक है. एंड ओवर दैट ओनली वी आर डूइंग दिस ब्रिक फ्लोरिंग. ठीक है. तो ब्रिक मतलब ऐसे ही नॉर्मल ही हम लोग ग्राउंड पे डायरेक्ट ब्रिक्स हमने बिछा दिए ऐसे नहीं है. पहले उसको सॉइल को कॉम्पैक्ट करना पड़ेगा, उसके बाद ये बीबीसीसी और बीबीएलसी का एक लेयर बनाना पड़ेगा, उसके बाद वी आर प्लेसिंग द ब्रिक्स. ठीक है. एंड फाइन सैंड और सीमेंट पाउडर इज यूज्ड टू मेक श्योर दैट द ब्रिक्स आर प्लेस्ड प्रॉपरली एंड दे आर गेटिंग फिक्स्ड एट दैट पर्टिकुलर प्लेस. ठीक है. एक फाइन लेयर होता है मोर्टार का. मोर्टार मतलब मिक्सचर ऑफ सीमेंट एंड सैंड. ठीक है. एक 10-12 mm का मोर्टार का एक लेयर बनाया जाता है ओवर बीबीएलसी एंड उसके ऊपर फिर ब्रिक्स को रखा जाता है. ठीक है. सो दैट इज हाउ इट इज कंस्ट्रक्टेड. ब्रिक फ्लोरिंग इज कंस्ट्रक्टेड. ठीक है. एंड दिस इज हाउ इट लुक्स. ठीक है. ये टॉप लेयर है, इसके नीचे लेयर्स आएंगे ब्रिक बेड वाला और वो सब. ठीक है. सो दैट इज इट. So further we will continue in the next class. ये flagstone flooring से हम लोग next class में conduct करेंगे. आज doubt clearing session है, उसमें doors और windows के बारे में I'll give you an assignment and we'll be discussing if you are having any doubts about the questions that I am asking in the assignment. और अगर कोई doubts नहीं है तो you will have to start writing the assignments. I have already shared the PPT with you. How many of you have joined the Google Classroom? Yes sir, I am.
you have joined. Okay, so those who have not joined, please join. Okay, and you can